यूज करके दिखाते हैं। देखो ये पूरा नल तैयार। दोस्तों आप लोग से कंप्लेन है कि आप लोग हमारे इसको फिर वापस पैक कर देते हैं, हमारे वीडियो को लाइक नहीं करते हो, आप लोग शेयर करते हो। सबसे बड़ी बात भाई, एक सब्सक्राइब कर दो भाई प्लीज़। सब्सक्राइब करोगे हमसे, आपसे दूसरा लोग मोटिव होंगे, जानकारी मिलेगा। आप लोग भाई प्लीज़ सब्सक्राइब नहीं करते हो। और आपको मैं पूरा सेट लगा के वो पूरा वीडियो अपलोड करें, कैसे लगाना है, कैसे पूरा सिखाएंगे आपको। अगला वीडियो ज़रूर आपको इसी के बारे में मिलेगा। प्लीज़ भाई शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें हमारे ज़्यादा से ज़्यादा।